voglio. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
तपश्चात हम लोग ब्रह्मांड का अर्थ ले गए. व्हाट इज द स्टोरी ऑफ ब्रह्मांड भाग राधाकांत प्रभु विल स्पीक समथिंग. Felt that some demon may have come, or she may be in some illusion, and she
call for the town, the different convenience of the town, and to form some ritualistic ceremony to protect her, her mama, her dear son, from disturbances, as there have been so many disturbances, from Putana, from Trinavarta, Sakatisho, etc. So she wanted to protect her dear son. So at this place, in Mamandaga, this pastime happened just on the other side of the Jamuna River, across from Mathura. This is also where Vasudev, the husband of Devaki, brought Krishna across the river on that dark, foreboding night and took the expansion of Swayam Bhagavan Sri Krishna, Vasudev Krishna, and exchanged or merged Devi Krishna into Shyam Sundar Nandanandan Yashodanandan Krishna on his birth night. So this place is filled with Krishna's childhood pastimes, and it helps us to remember the sweetness of those wonderful pastimes and how Vrajvasa, the love of the Vrajvasis, Mother Yashodanandan Maharaj, especially the gopis of Srimati Radhika, even though there's an appearance of Aishwarya in Vrindavan, is never covered by this of Aishwarya, and Mathura is always predominating in Vrindavan. And Krishna's exhibition of his childhood pastimes, his human-like pastimes, is predominant. Why? Because if Krishna showed too much opulence, then love would become shrunken. Prema Samhita, like in Vaikuntha, there is so much opulence that it creates some sense of fear and separation from the servants of Lord Narayana in Vaikuntha. So in Vrindavan especially, Krishna's yoga maya potency in Vrindavan is very expertly arranging all these pastimes, so that even though there may be some opulence, Krishna is always seen as a very cheap, as very, very sweet, innocent, dependent young boy who is very charming, very beautiful, and very lovable. Lord Prema. कभी कृष्ण ग्वाल बालों के साथ में राम के साथ में ब्रह्मांड घाट में खेल रहे थे, सब लड़के ताली बजा रहे थे, दाऊ भैया भी ताली बजाने लगे। कृष्ण देखा कि सब ताली बजाते हैं और हमारे तरफ में देख करके हंस रहे हैं, तो पूछा भाई क्यों ताली बजा करके हमारी तरफ में देख करके हंस रहे हो? देखो नंद बाबा गोरे सोधा की गोरी और तुम काला कहां से निकाला है, तुम उनका पुत्र नहीं है, किसी को वो पुत्र पैदा हुआ और इमली के कोडरे में तुमको रखा है और नंद बाबा ने तुमको पा लिया और पाला पोसा, तुम उनके पालो उनको उनके पुत्र नहीं। ताऊ भैया भी ताली बजाने लगे, मैं तो सुधाजी का पुत्र नहीं हूं। रोते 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 गए घर में और मां के सुधा के पास में जाकर के जमीन में लौटने लगे और खूब रोने लगे। भैया ने पूछा कि क्या हुआ, किसने रोके? रोते ही रहे, मैया ने किसी प्रकार से गोदी में लिया, गोदी में आ नहीं रहे। अरे मैं तो तुम्हारा पुत्र नहीं हूं, तो भैया मैं तो तेरा पुत्र नहीं हूं, मुझको तो कहीं से मिला, नंद बाबा ले आया, तुम्हारी गोदी में दिया, मैं तुम लोग पाल पोषण कर रहे। किसने कहा? तो सभी कह रहे हैं और ताली भैया भी ताली बजा रहे हैं। उन्होंने कहा मेरी शपथ है, नारायण की शपथ है, तुम हमारे पुत्र हो। और गोदी में लेकर के किसान ऐसे ही वहां पर ब्रह्मांड घाट में बहुत सी लीलाएं। तो one other pastime that I heard, one time all the Sakas, especially Gauri,
We're looking towards Krista, laughing very heavily, and clapping their hands. And Krista was a little thinking, what's going on? Then we asked him, why are you laughing and clapping? Then Balaram, Sri Balaram said, Madhyasana is very fair complexion, and Sri Nandababa is very fair complexion. Where a black person like you came from? Must be that you are not a son of Madhyasana. Any other person gave birth and kept you in a hole of one Imli tree. Then Nandababa was so kind, he heard you crying, he took you, which was the lap of your soul, and you became adopted. And all the boys were laughing, and Krishna had some doubt. Then weeping, Krishna went back to Nandababa, to Gokul. Then Madhyasana asked, my son, why are you crying? You come on my lap? But Krishna would not come on Madhyasana's lap, only he was rolling on the ground and weeping. Why, again and again, she asked him, why are you weeping? Finally said, it must be that really I am not your son, because Nandababa is fair complexion, you are fair complexion, but I am black. That means I am someone else's son, and you have adopted me. Then Madhyasana took Krishna on her lap and promised, I swear before Narayan that you are my son, you are my son, you are my son, and Krishna was pacified. मुनि महाराज रावण की कुछ बातें बतलाई थी। रावण के संबंध में रावण गए थे आज गए ही नहीं कहीं और सब कैसे बड़े बड़े वैष्णवों की सभा में कुछ बोलने के लिए अयोग्य होंगे, परंतु गुरुदेव का आदेश है कि रावण के संबंध में कुछ बताने के लिए अपनी जीवा को वाणी को पवित्र करने के लिए गुरुदेव से और वैष्णवों से जो मैंने सुना है कुछ बोलने का प्रयास करूंगा। जैसे हमने वचनों से सुनते हैं कि रावल श्रीमती हमारे संप्रदाय की परम आराध्या श्रीमती राधा रानी का जन्म स्थान है। इसे बरसाना में विश्वभवन कुंड है, वहाँ भी किसी कल्प में श्रीमती राधा जी वहाँ विश्वभवन कुंड में कमल के फूल पर किनकारी मारती है तो नंदबाब को प्राप्त होती है, और किसी कल्प में भी रावल में वहाँ जमुना वगैरह के पास में तो वहाँ नंद बाबा स्नान करने महाराज स्नान करने आते थे, तो वहाँ कमल के फूल पर एक छोटी सी किशोरी को चलते हुए देखा, तो उनके जो घर में तो बैठा था सीताम भैया हुए थे तो उनको ले आए घर में, और नंद बाबा नारद ऋषि उनसे मिलने तब श्रीमती राधा जी का दर्शन करने के लिए वहाँ आए थे, तो उन्होंने यशोदा माई जी को कहा कि आपके घर में कोई बेटी हुई है,
कि सामने था और आपके घर में कोई बैठी हुई है, तो उन्होंने कहा नहीं कोई तो बैठी नहीं हुई, तो नहीं कोई बैठी तो जरूर, तो उन्होंने भेजा बैठी लाने के लिए। जब घर में बैठी को रख के गई तो नारद जी ने उनकी स्तुति की और श्रीमती राधा जी ने उनको अपने सखियों के साथ उनको दर्शन दिया, किशोर रूप में दर्शन दिया। मैं तैयार नहीं रहा बोलने के लिए। वहां पर रावल में इन लोगों ने हरी कथा बोला था, क्या रावल गोकुल की बातें संक्षेप में श्याम सुंदर जी बोले, संक्षेप में सब लीलाओं का वर्णन कर गौरचंद्राय राधिकाय तदालय कृष्णाय कृष्णभक्ताय तदभक्ताय नमो नमः। श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद, हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम अनंत कोटि दंडवत प्रणाम करते हुए उनकी अनुपति कृपा उपस्थित दंडपालगण वैष्णव जन मातृजन सभी के चरणों में जथा जो के प्रणाम करते हुए सबों की अनुपति कृपा कुछ पद्मी के आदेश हुआ, कुछ गोकुल संबंध लीलाओं के वर्णन के लिए। गोकुल में श्याम सुंदर इसलिए वहां पर कृष्ण की बाल लीलाओं की अनंत स्थलियां सुशोभित हो रही है। आज उन लीलाओं को धारण करके जो कोई व्यक्ति दर्शन के लिए जाते हैं उनको भी उन लीलाओं को आज ही पढ़ता है, उन्हें दर्शन देकर के धन कर सकते। वैसे गोकुल ब्रजमंडल को एक ऐसा स्थान नहीं जहां लीलाएं नहीं, लेकिन वहां विशेष रूप से बाल लीलाएं गोकुल के बिहार में भादर का धारण में सरिता सर धारण में कौन कौन बच्चों है, मरकट के मोरन में बालन के बालन में खेल जोन रचो है। गोकुल के बिहारण में भादर का धारण में सरिता सर धारण में कौन कौन बच्चों है, मरकट के मोरन में गोधन के ग्वालन में बालन में लालन में खेल जोन रचो है। बंकी बट धारण में करीगन की भारत में सुख बिक मधारण में कृष्ण नाम बच्चों है, चेतन की कौन कहे गिरी की बसानन में कृष्ण पद चिन्ह प्रेत पद पद गोकुल। तो कृष्ण के एक लीलाओं का स्थलिया है जहाँ पर कृष्ण का साक्षात जन्म हुआ। नंद स्वाद मजे उत्पन्न में जाता हला तो महामना अभी अभिप्राण भेजा क्या न स्नातक सुखी अनंत।
वैसे इस गोकुल की महिमा इसलिए अधिक से अधिक है क्योंकि यहाँ पर कृष्ण की जन्मलीला है। अन्य स्थानों में जब भी कृष्ण का प्रादुर्भाव तो हुआ मथुरा या अयोध्या आदि में राम रूप में प्रकट हुए, लेकिन ऐसे जन्मलीला जहाँ पर नाथ केदर विशुद्ध प्रेम का स्वादन व वास्तव का अन्य जगह पर ऐसा संभव नहीं हुआ। क्योंकि हम देखेंगे जब मथुरा में कृष्ण प्रकट हुए वहां पर भी वर्णन आता निश्चिते जाय बाणी जनार्दने देवक्यम देव रूपिण्यम विष्णु सर्व गुहासे आदि राशि तथा प्राचत सिंधु निश्चिते रात्रि के ठीक 12 बजे ऐसा समझे कि 11:59 पर कृष्ण का गोकुल में जन्म हुआ और ठीक है 1 सेकंड बाद ही मथुरा में पादुभूत हुए आविर्भाव हुए, क्योंकि यहाँ पर दो क्रिया का प्रयोग हुआ है निशीथे समुद्र पूते जाय मानी जनार्दन और देवत्यम देव रूपिण्यम विष्णु सर्व गुहा से आविर्भाव। अगर कृष्ण का एक जगह पर जन्म होता तो प्रकट होता तो एक क्रिया के प्रयोग से काम हो जाता, लेकिन यहाँ सुखदेव जी कहते जाय माने जनार्दन रात्रि के ठीक 11:59 पर कृष्ण का जन्म हुआ जाय माने। कहा से हुआ बोले देवक्या में देव देवी कहने से यहाँ पर जसोदा जी का भी बोध होता है क्योंकि जसोदा जी का भी एक नाम देवी स्वयं नाम ने नंद भागाय जसोदा देवकी तो जसोदा जी के गर्भ से कृष्ण का जन्म हुआ नर्म और मथुरा उनका जन्म नर्म से हुआ वहां आविरा कृष्ण मथुरा में बाधक होकर के नहीं जन्म बल्कि चतुर्भुज रूप होकर के प्रकट हुए। आता कमल सूतम बालकम सुखदेव जी बोले बालक नहीं अद्भुत बालक क्योंकि बालक तो छोटे होते हैं जन्म के साथ रोते हैं किलकारियां मारते हैं लेकिन तो जन्म के साथ इसलिए गोकुल की वैशिष्ट्य अन्य स्थानों से क्योंकि यहाँ पर कृष्ण का जन्म नंद बाबा का अपना पुत्र हुआ। नंद तो आत्मजम कन्य नंद बाबा किसी को पुत्र का अपना पुत्र मान करके उत्सव नहीं किए। साधारण लोग यही सोचते हैं कि जो मथुरा से वसुदेव नंदन आए उसी के उत्तम नंद बाबा जी के ऐसा नहीं नंदस का आत्मा उत्पन्न उनका स्वयं का पुत्र आत्मा के जाए अपना पुत्र कृष्ण को आनंद स्वरूप बनाए। इसलिए गोकुल जो है कृष्ण के जन्म स्थान होने के कारण अन्य स्थानों से इसका अपना वैसे यहाँ पर जबकि बाल लीला है लेकिन बाल लीला के साथ पौगन और कैशोर लीला भी एक साथ में जो माया के प्रभाव से संपादित कभी कभी कृष्ण पालने में सोए सोए थे तो सख्या दर्शन के लिए आती तो कैशोर लीला के भी प्रकाश करते पद्या वाले आदि पढ़ने लगा। इसलिए गोकुल को वृंदावन का अंतरंग प्रकोष्ठ कहा गया गोलोक का। सहस्र पद कमलम गोकुला महत्पदम तद करनी कारम तद हम तद अनंतांश संभव इसका मतलब ये मत मुझे गोकुल में केवल बाल लीलाए हुई या सख लीलाए हुए यहाँ पर मधुर लीलाओं का भी समावेश नहीं तो इसको गोकुल जीवन ब्रह्म संहिता आदि की महिमा नहीं होती। जैसे अन्य स्थान में लीलाएं हो ही लेते हैं आप आरक्षित रूप से समस्त लीलाओं को अपने आप में संगोपन करके गोकुल की लाते गोकुल का अध्ययन कर जहाँ पर कृष्ण बहुत सुंदर सुंदर आप कई दिनों से दामोदर अस्तक में श्रवण कर रहे हैं कई बार लीलाओं का यहाँ पर कृष्ण ने प्रदर्शन किया अपने ब्रजवासियों के लिए। चित्री कस्वलीला ग्रानंद कुंडे स्वर उत्सव निमजन चमाख्या पर्यतम तली अस्थिता के सुभक्त ही तत्पन पुनः प्रेम सक्तम सदा दृष्टि इन बाल लीलाओं के अंतर्गत जैसे कृष्णावध मृदवच्छन ये बड़े सुंदर दो बाल लीला है। जैसे कृष्णावध एक विभत्स है लेकिन उसको भी कृष्ण ने कितना अपने ज्ञानता को परिचय दिया समझ पर उन बाल लीलाओं ने कृष्ण ने कैसे पुतना का वध किया उसका कुछ एक शब्दों में कहूँ। कंधे न परिंदा गोरा पुतना बाल घातु शिशु संचार निकनंदी पूर्व ग्राम प्रजा पुतना जो पवित्र नहीं है
जो बालकों को बंद करती है, राष्ट्रीय घोड़ा है, कंस के द्वारा प्रेरिता हो गया है। उसमें परिचित महाराज ने कथा सुने तो उनका थोड़ा सा मन किसी तो हो गया कि आप बाल लीलाओं क्या वर्णन कर रहे हैं। कुछ न घोड़ा राष्ट्रीय कृष्ण को मानने के लिए आ रहे हैं। बोले डरो मत, क्योंकि पुतना का प्रभाव, अपवित्र का, राष्ट्रीय का, जादू धान्य का प्रभाव नहीं हो सकते जहाँ पर गोविंद के नाम धूल लीलाओं का कीर्तन नहीं है। यहाँ तो जो सोलह माता व्रत गोपन गाय चौबीस घंटे कृष्ण की गोविंद के लीलाओं में डूबी रहती है। कुल गाय तीन नाम अरविंद रोजनम व्रजंगना